بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو۔ دوستو آپ دیکھ رہے ہیں عاصم پی کے اے ٹو زیڈ ویڈیوز یوٹیوب چینل۔ دوستو آج یوٹیوب پہ ویڈیو کیسے اپلوڈ کرتے ہیں وہ میں آپ کو سکھاؤں گا، ٹھیک ہے دوستو۔ دوستو گوگل کروم کھول لیتے ہیں، یوٹیوب پہ آ جائیں گے ہم، ٹھیک ہے دوستو۔ یوٹیوب آن کر لیں گے اپنا، گوگل کروم آن کر کے یہ سائن ان کر لیں گے ہم اپنا اکاؤنٹ۔ دیکھیں دوستو ہمارا اکاؤنٹ یوٹیوب چینل سائن ان کر لیا ہے ہم نے، گوگل اکاؤنٹ، ٹھیک ہے۔ اور میں نے پہلے بھی اپنی ویڈیو میں چینل بنانا آپ کو سکھا دیا ہے، طریقہ کار سب، ٹھیک ہے دوستوں۔ تو آپ نے دوستو سمپل یہ دیکھیں، یہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں مینیو بار جہاں پہ میرے چینل کا نام لکھا ہوا ہے، یہ دیکھیں یہ چینل کا بار نام لکھا ہوا ہے، مینیو بار ہے یہ، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ آپ بیل آئیکن ہے نوٹیفیکیشن کے لیے، یہ یوٹیوب ایپس ہیں، ٹھیک ہے، جو الگ الگ ڈفرینٹ قسم کی یہ دیکھ رہے ہیں۔ اب یہ کیمرہ پلس کا نشان بنا ہوا ہے، یہ کریٹ، یہاں سے اپلوڈ کرتے ہیں ویڈیو، ٹھیک ہے، اپلوڈ ویڈیو، ٹھیک ہے۔ میں آپ کو اور دوسرا دوبارہ بتا دیتا ہوں، سمپل آپ یہ دیکھیں مینیو پہ آ جائیں ہم اپنے، ٹھیک ہے۔ یہ یوٹیوب چینل ہے ہمارا، ٹھیک ہے، چینل پہ ابھی دیکھ لیتے ہیں، چینل کو میں نے کریٹ کر لیا ہے اپنے، دیکھیں ابھی میرے چینل پہ یہ میں نے آپ کو سکھانے کے لیے اپنا چینل بنایا ہوا ہے۔ تو یہ دیکھیں ابھی کوئی ویڈیو نہیں ہے اس چینل پہ، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں کوئی ویڈیو نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے سمپل کیا، یہ دیکھیں یہ کریٹ آپ ویڈیو اور پوسٹ لکھا ہوا آ رہا ہے، ٹھیک ہے، یہاں سے اس کو کلک کریں گے، اپلوڈ ویڈیو کا آ رہا ہے یہ لکھا ہوا، اور یہاں سے اس کو کلک کرنا ہے آپ نے اپلوڈ ویڈیو کو۔ پھر یہ دیکھیں ایسے مینیو بار کھل جائے گی، ابھی ایک نئی اسکرین کھلے گی اس پہ، ٹھیک ہے دوستو۔ یہ دیکھیں یہ ایک مینیو بار کیا کہتے ہیں یہ آ گئی ہے، مینیو بار کھل گیا ہے، یہ دیکھیں اس پہ دیکھیں یہ ڈریگ اینڈ ڈراپ ویڈیو فائل ٹو اپلوڈ، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہ سلیکٹ فائل کا لکھا ہوا آ رہا ہے، یہ بس آپ نے اس کو کلک کرنا ہے، اس کو کلک کریں گے تو یہ ویڈیو فائل مانگے گا آپ سے، ٹھیک ہے۔ میں دوبارہ سمجھا دیتا ہوں، ٹھیک ہے، آپ دیکھیں ویسے تو اوپر ہی بنا ہوا ہے، آپ ادھر سے جائیں تو ادھر سے مینیو پہ آ جائیں، مینیو پہ جا کے آپ یوٹیوب اسٹوڈیو پہ آ جائیں، ٹھیک ہے، یہاں پہ بھی آئے گا، یہ دیکھیں اپلوڈ ویڈیو کا آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں سے آپ اپنی ویڈیوز چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کی ویڈیو کتنی ہے، ٹھیک ہے۔ بس آپ نے ادھر سے ہی زیادہ تر آپ نے چینل کیا کہتے ہیں اپنے، جب آپ چینل لاگ ان کر لیں گے تو ادھر ہی جب ڈائریکٹ لکھا ہوا آتا ہے اوپر یہ کریٹ کا آپشن اور یہ کیمرہ سا بنا ہوا ہے ساتھ پلس کا نشان، بس آپ نے اس کو کلک کرنا ہے اور یہ اپلوڈ ویڈیو پہ آپ نے ویڈیو کلک کر لینا ہے، یہ اپلوڈ ویڈیو کو، ٹھیک ہے بھائی۔ یہ ایسے ڈریگ اینڈ ڈراپ ویڈیو فائلز ٹو اپلوڈ فائل کا کھل جائے گا، آپ نے ادھر سے سلیکٹ کر لینی ہے، اس کو کلک کریں گے ہم، ٹھیک ہے، یہ بلو مینیو کو جس پہ سلیکٹ فائل لکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، یہ دیکھیں یہ دل دل پاکستان ہے، یہ میں نے اپنی آواز میں ایڈٹ کر لیا تھا، یہ بھی میں نے آپ کو سکھایا ہوا ہے اپنی پچھلی ویڈیوز میں، اصل میں میری اپنی آواز میں اس لیے ہے کہ کاپی رائٹ ایشو اسٹرائک یا کلیم کا بڑا مسئلہ آتا ہے یوٹیوب پہ، آپ نے یہ بڑا خیال رکھنا ہے، آپ کا کانٹینٹ اپنا ہو تو آپ یوٹیوب پہ کامیاب ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں یہ دیکھیں میں نے آپ کو چلا کے دکھاتا ہوں، دل پاکستان جان پاکستان، ٹھیک ہے، یہ بس یہ ویڈیو فائل آ گئی ہے، میں نے دوبارہ بتا دیتا ہوں، سلیکٹ فائل پہ آ جانا ہے آپ نے، سلیکٹ فائل یہ بلو یہ باکس دیکھ رہے ہیں، بلو باکس یہ سلیکٹ فائل ہے، بس اس کو کلک کرنا ہے، آپ کی ویڈیو آپ نے جہاں پہ بھی آپ نے جس لوکیشن پہ بھی رکھی ہوئی ہے، جس فولڈر میں بھی رکھی ہوئی ہے، آپ نے وہاں سے اپنی ویڈیو فائل لے لینی ہے، ٹھیک ہے، سلیکٹ کر لینی ہے، یہ دیکھیں میں یہاں سے یہ دل دل پاکستان لکھا ہوا اس کو سلیکٹ کر لوں گا، اوپن کا بٹن دباؤں گا، یہ ہماری ویڈیو فائل اب اپلوڈ ہونا شروع ہو جائے گی، یہ دیکھیں ہماری اپلوڈ ویڈیو فائل اپلوڈ ہونا شروع ہو گئی ہے، 2% اپلوڈ ہو گئی ہے، ٹھیک ہے۔ جب تک یہ اپلوڈ ہو رہی ہے تو ہم دوسرا کام کر لیتے ہیں، ہم جب تک ٹائٹل سیٹ کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے، دل دل پاکستان کا ٹائٹل سیٹ کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا آپ نے ٹائٹل بہت اچھا رکھنا ہے، ٹائٹل جتنا اچھا ہوگا آپ کی ویڈیو سرچنگ میں اور کیا کہتے ہیں اتنی زیادہ آئے گی، ٹھیک ہے دوستوں۔ اچھا اب یہ دل دل پاکستان میری آواز میں ہے تو میں اپنا نام یہ
आप शिफ्ट दबा के, ये वर्टिकल बार होती है, वर्टिकल बार ये बड़े काम की होती है, आप वर्टिकल बार लगा देंगे तो ये आपकी डिवाइड हो जाती है। अगर कोई जैसे सर्च करेगा दिल दिल पाकिस्तान, ठीक है, आपकी वीडियो जब ज्यादा व्यूज हो जाएंगे तो वो खुद ही ऑटोमेटिकली सर्च में ऊपर आती रहेगी, ठीक है। अगर जैसे अब मैं अपना नाम लिख दूंगा आसिम मुगल, कोई आसिम के नाम से भी सर्च करेगा तो मेरी वीडियो आ जाएगी। ये होता है क्या कहते हैं वर्टिकल बार का बेनिफिट, ठीक है। अब मैं इसमें लिख दूंगा अपना आसिम मुगल। देखें जब तक हमारी 15% वीडियो हो गई अपलोड, अच्छा अब ट्रिब्यूट टू जुनेद जमशेद भाई को करेंगे हम ट्रिब्यूट। अच्छा इसको अट्रीब्यूट टू को हम जरा स्पेल सेट कर लेंगे, गूगल पे आ जाएंगे, इस पे लिखेंगे ना अट्रीब्यूट टू जुनेद जमशेद तो इधर सही लिखा हुआ हमें मिल जाएगा कहीं। ये इधर डाल दूंगा अपने, ये देखें ट्रिब्यूट टू जुनेद जमशेद, ठीक है। इसको ऑफ कर देता हूँ मैं दोबारा, ये देखें अब इसी को कॉपी करके नीचे रख दूंगा। अच्छा अब डिस्क्रिप्शन में आप जब चैनल बना लें, आप अपना कोई भी इंफॉर्मेशन आप अपनी देना चाहते हैं, आप अपने बारे में कुछ बताना चाहते हैं कि आपका नाम क्या है, आप क्या करते हैं, चैनल आपने क्यों बनाया है, किस चीज़ के लिए बनाया है, आप इस पर किस किस्म की वीडियो डालेंगे, ठीक है। आप अच्छा अपने पुराने लिंक भी दे सकते हैं, जो आपने पहले वीडियो अपलोड कर चुके हैं उनके लिंक भी डाल सकते हैं, ठीक है। ये देखें ये ऐसे लिंक होते हैं ना, ये लिंक आ रहा है बना हुआ, ऐसे आप अपने लिंक भी इधर लिख सकते हैं। अब मैं सिंपल था इसमें लिख दूंगा आसिम मुगल, आप अपने डिस्क्रिप्शन में कुछ भी लिख लें आप, जो आप बनाना चाहें, डिस्क्रिप्शन भी अच्छा होना चाहिए। अच्छा ये लिख दें साथ आसिम मुगल सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल, ये आसिम मुगल है चैनल है तो आसिम मुगल लिख देता हूँ, ठीक है। ये आसिम मुगल के नाम से चैनल है, वैसे तो मेरा जो ओरिजिनल चैनल है वो आसिम पीके ए टू जेड वीडियो है, तो मैं उसी का लिखूंगा आसिम पीके वीडियो। देखिए मैंने स्किप नहीं इसलिए कर रहा कि आपको पता चले सारी चीजें कि क्या क्या इसमें लिखा जाता है। जब तक हमारी अपलोडिंग भी चल रही है थोड़ी वीडियो लेंथी हो जाएगी, कोई मसला नहीं, आप कट करके देख लीजिएगा आपको अगर ऐसा ज्यादा वो समझ में ना आए तो। लेकिन मैं पूरी वीडियो बना रहा हूँ, मैंने इसलिए छोटी फाइल ही रखी है अपलोड करने के लिए भी, कि वो जल्द से जल्द अपलोड हो जाए। और जब तक मैं अपना काम देखें, अभी 5000 जो है 5000 वर्ड्स हम इसमें डिस्क्रिप्शन में लिख सकते हैं, और आपके जो क्या कहते हैं टाइटल में आप 100 में मैक्सिमम 100 आप क्या कहते हैं वर्ड्स लिख सकते हैं, ठीक है। अब डिस्क्रिप्शन में आप लिखना चाहे कुछ और भी लिखना चाहे आपकी मर्जी, आप अपने नंबर दे दें जो भी, ठीक है। डिस्क्रिप्शन हो गया, टाइटल हो गया, डिस्क्रिप्शन हो गया, अब आ जाते हैं थंबनेल। थंबनेल मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बनाना सिखा दूंगा, ठीक है। थंबनेल कहाँ से देते हैं, वैसे तो ये ऑटोमेटिक जो वीडियो मैं अपलोड कर रहा हूँ, ठीक है, ये ऑटो जनरेट जब अपलोड हो जाएगी तो ये ऑटो जनरेट देखें लिखा हुआ रहा है, मैंने क्लिक किया है इस पे, ऑटो जनरेट खुद ही कर लेगा वो क्या कहते हैं अपना थंबनेल। और थंबनेल आप अलग से भी बना सकते हैं, वो थंबनेल फिर इधर से आप सिलेक्ट कर सकते हैं ये अपलोड थंबनेल पे, ठीक है। ये समझा दिया, ठीक है। अब इसके बाद क्या कहते हैं फिर वो नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं थंबनेल बनाना सिखाऊंगा और फिर अपलोड करना भी सिखा दूंगा, ठीक है। और इसी के साथ फिर टैग का भी मैं आपको दूसरा सिखाऊंगा, ठीक है। अच्छा अभी मैं सिंपल आपको अपलोड करना सिखा रहा हूँ, टैगिंग कैसे देते हैं और क्या कहते हैं अपना ये थंबनेल कैसे लगाते हैं, तो वो भी मैं सिखा दूंगा और बनाना भी सिखा दूंगा, ठीक है। अब देखें, अब यस इट मेट फॉर किड्स, नो इट्स नॉट फॉर मेट फॉर किड्स, नॉट मेट फॉर किड्स, इसलिए नो करेंगे इसलिए कि एज रिस्ट्रिक्शन दी है इन्होंने, ठीक है। एज रिस्ट्रिक्शन आप करना चाहें, जैसे यस स्ट्रिक के ओवर 18 की वीडियो है, या आप इसको सिलेक्ट नो ये ओवर 18 नहीं है, जो भी बच्चे भी देख सकते हैं, छोटे बच्चे भी देख सकते हैं, कोई ऐसी वीडियो नहीं है। जैसे दिल दिल पाकिस्तान हमारा नेशनल सॉन्ग है, ठीक है, ये आपको बता दिया। अच्छा अब इधर से ये मोर ऑप्शन देख रहे हैं आप लिखा हुआ, इसको क्लिक कर लेंगे हम, ठीक है। मोर ऑप्शन को क्लिक कर लिया, अब हमने ये मोर ऑप्शन में ये लिखे हुए आ रहे हैं माई वीडियो कॉन्टेंट पैड प्रमोशन, आप इसको अभी किसी को भी क्लिक नहीं करना। अच्छा आपने टैग बहुत अच्छे डालने,
अब टैग डालने के लिए मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में टैग डालना प्रॉपरली सिखाऊंगा। अभी तो मैं जैसे टैग डाल देता हूँ, जैसे इसमें मेरा दिल दिल पाकिस्तान है, या दिल दिल पाकिस्तान का टैग हो गया, आसिम मुगल, मेरा जो इस चैनल पे मैं अपलोड कर रहा हूँ वो आसिम मुगल के नाम से, आसिम मुगल का टैग हो गया, आसिम पी के वीडियोस का टैग हो गया, ठीक है। अच्छा, टैग कैसे सर्च करते हैं, टैग कहाँ कहाँ से सर्च करते हैं, ये भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, टैग की ही होगी वो वीडियो के टैग कहाँ कैसे सर्च करते हैं, थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। जैसे टैग, जैसे गूगल पे आ जाएं आप, ठीक है, इस पे दिल दिल पाकिस्तान लिख देता हूँ मैं, आप देखें सर्चिंग में जो टैग्स आएंगे ना तो वो लेने हैं आपने, ठीक है। ये देखें, ये ऊपर ही आ गया, जुनेद जमशेद दिल दिल पाकिस्तान, खाली नीचे देख लेते हैं, ये देखें ये ऊपर खुल गया, ये टैग खुल गए, ये ले लेते हैं जैसे वीडियो सॉन्ग, इसको हम कॉपी कर लेते हैं, ये कॉपी कर लिया मैंने, कॉपी करके टैग में डाल दूंगा ये, इससे क्या मेरी वीडियो जल्दी सर्चिंग में आ जाएगी, ठीक है। नीचे देख लेते हैं, नीचे ये देखें, ये रहे नीचे टैग MP3 डाउनलोड, ठीक है, ये देखें आ गए, ये टैग भी डाल देता हूँ। ये मैंने आपको सरसरी अभी समझाया, जो बेहतरीन टैग कहाँ से लेते हैं और किस तरीके से डालते हैं वो भी मैं समझा दूंगा। अभी ये दिल दिल पाकिस्तान को मैं क्लिक कॉपी कर लेता हूँ, अभी YouTube खोल लेता हूँ मैं, ये मैं वीडियो बिल्कुल कट नहीं करूँगा, ये बड़ी अहम वीडियो है इसलिए कि आपको समझ आना चाहिए, समझ नहीं आएगा तो मज़ा नहीं आएगा, वीडियो अपलोड कैसे करते हैं फिर फ़ायदा क्या। देखें इस पर भी मैं दिल दिल पाकिस्तान लिखूंगा, देखें पहला ये आ रहा है वाइटल साइन, ठीक है, दिल दिल पाकिस्तान बाय जुनेद जमशेद ट्रिब्यूट जुनेद जमशेद, ठीक है। अच्छा, जो अब आपने जो ऊपर अपने टैग लिखा हुआ होता है ना वो भी डालें, जैसे ये टाइटल में दिल दिल पाकिस्तान मैंने लिखा हुआ है, ये डाल दिया है मैंने, मैंने आसिम मुगल अपना डाल दूंगा, इसको भी सर्च करेगा वो, ठीक है, ये डाल देता हूँ, जुनेद जमशेद भाई का नाम डाल देता हूँ, इसलिए वो ये गाना तो उन्हीं का है, तो जब भी सिलेक्ट कोई सर्चिंग करेगा जुनेद जमशेद भाई का नाम लाजमी लिखेगा, एट्रीब्यूट टू जुनेद जमशेद, ये भी टैग ले लेता हूँ, और टैग भी लेना बता दूंगा मैं नेक्स्ट वीडियो में, ये मैंने अभी सरसरी आपको जब तक वीडियो अपलोड हो रही है वो समझा दिया है, ठीक है भाई, ये टैग डाल दिए, और टैग आपको बेहतरीन टैग डालना और सिखा दूंगा। अभी 189 टैग्स हैं जबकि हम 500 टैग्स तक डाल सकते हैं और डालना चाहिए, टैग्स से ये है कि आपकी वीडियो जल्दी सर्चिंग में आती है, ठीक है। जैसे हम ये वाइटल साइन का ये ले लेते हैं टैग, इसको मैं खोल लेता हूँ, ओपन कर लेता हूँ भाई, ये वाइटल साइन का नाम ले लूँगा मैं, ठीक है, दिल दिल पाकिस्तान तो डाला हुआ है मैंने, ठीक है, वाइटल साइन का खाली नाम ले लूँगा, वाइटल साइन चाहिए, वाइटल साइन जो ग्रुप था जुनेद जमशेद भाई का, उसका नाम वाइटल साइन था ग्रुप का नाम, ठीक है। अब टैग से आगे चलते हैं, ठीक है, लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेंगे, लाजमी सी बात है उर्दू में है, हमारा सॉन्ग उर्दू में है तो उर्दू में हम उर्दू सिलेक्ट कर लेंगे, ये उर्दू सिलेक्ट कर ली, ये सिलेक्ट करना लाजमी है। अच्छा, ये कैप्शन सर्टिफिकेशन छोड़ दें, इसको नानी रहने दें, ठीक है। रिकॉर्डिंग टाइम अगर आप डालना है, आपको याद है तो डाल सकते हैं, जैसे मैंने 15 को रिकॉर्ड किया, या जब भी अभी अपलोड कर रहा हूँ 15 को, तो ये मैंने लिख दिया। वीडियो लोकेशन भी आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, ठीक है। ये देखें प्योरली वीडियो ये मेरी है, स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस ओपन है इसलिए ये दिखा रहा है, वरना ये हाईलाइट हुआ हुआ होता है, माना क्या कहते हैं हाईलाइट माना डिम हुआ हुआ होगा, ठीक है। तो ये आपका स्टैंडर्ड, ये वीडियो आप मेरी अपनी है इसलिए इस पे स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस आएगा। आप कॉमन क्रिएटिव कर देंगे तो वो हर कोई आपकी वीडियो अपने चैनल पे डाल सकता है, ये आपने स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस ही रखना है, ठीक है। अब क्या है, अब आ जाते हैं कैटेगरी ले लेते हैं, ये आपने किसी ऑप्शन को चेंज नहीं करना, ये लिखे ही रहने दें, अलाउ एम्बेडिंग, ठीक है, ये पब्लिश टू सब्सक्रिप्शन फीड, ये सब ये यही रहने दें, बस आप कैटेगरी पे आ जाएं। अब कैटेगरी पे आपने क्या करना है, पीपल एंड ब्लॉग्स, लाजमी हमारी जो वीडियो है वो म्यूजिक है, ठीक है, म्यूजिक है, तो हम इसमें म्यूजिक सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे आप अगर कोई पॉलिटिक्स की वीडियो बना रहे हैं तो वो बना सिलेक्ट कर सकते हैं, एजुकेशन की वीडियो बना रहे हैं, साइंस की एंड टेक्नोलॉजी पे वीडियो बना रहे हैं तो वो सिलेक्ट कर सकते हैं, तो लाजमी हमारी म्यूजिक पे है,
तो म्यूजिक में सिलेक्ट कर लूंगा। ये म्यूजिक सिलेक्ट कर लिया, ठीक है दोस्तों, अब हमने काम हो गया पूरा। ठीक है, अब हमने टैग भी डाल दिया, टाइटल भी डाल दिया, डिस्क्रिप्शन भी डाल दी। अच्छा, मैंने आपको बता दिया कि थंबनेल ऑटो जनरेट हो जाएगा, वो ले लूंगा मैं। अच्छा, अपलोड क्या कहते हैं, फिर थंबनेल आपको अपलोड करना, बनाना और अपलोड करना सिखा दूंगा, ठीक है, इसी पे। ठीक है, अच्छा, उस पर यस इट्स मेड फॉर किड्स, अगर आप छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो उसको यस कर दीजिए, नहीं लेकिन ये तो हम इसको नो ही करेंगे। अच्छा, फिर एज रिस्ट्रिक्शन का भी बता दिया कि अगर आप 18 प्लस बना रहे हैं कोई वीडियो, डू नॉट रिस्ट्रिक्ट माई वीडियो टू व्यूवर ओवर ओनली ओवर 18 ओनली। ठीक है, लाजमी हर बच्चा देख सकता है, ये हमारा नेशनल सॉन्ग है। ठीक है, फिर टैग डाल दिया हमने, लैंग्वेज सिलेक्ट कर ली, ठीक है, रिकॉर्डिंग टाइम सिलेक्ट कर लिया, स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस का मैंने आपको बता दिया। ठीक है, अगर आप किसी की वीडियो या अपलोड करके डाल, किसी की वीडियो अपने पास डाउनलोड करके अपने नाम से अपलोड करके डालेंगे तो वो यूट्यूब लाइसेंस कैंसिल हो जाएगा, फिर वो आपके पास क्लेम आ जाएगा, वो वीडियो आपको, आप उस वीडियो को मोनिटाइज नहीं कर सकते। ठीक है दोस्तों, अच्छा, आपके कैटेगरी बता दिया, कैटेगरी कौन सी सिलेक्ट करेंगे, किस चीज़ की वीडियो बना रहे हैं आप लाजमी सी गाना, ये नेशनल सॉन्ग है तो म्यूजिक क्रिएट करेंगे, अगर आप कोई ड्रामा बना रहे हैं, कोई पॉलिटिक्स की है, या कोई आप डॉक्यूमेंट्री बना रहे हैं तो वो उस पर वो सिलेक्ट करेंगे। ठीक है दोस्तों, ये समझ गए, आप देखें हमारी वीडियो चल रही है, जब तक वीडियो होती है तो फिर मैं आपको आगे बताता हूँ। देखें दोस्तों, हमारी 97% अपलोड हो गई है वीडियो। अच्छा, 4 मिनट लेफ्ट दे रहा है ये, देखें 100% हो गई है अपलोड। अब ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग करेगा, क्या कहते हैं, यूट्यूब ऑटो जनरेशन के लिए, आपके थंबनेल के लिए। ठीक है, देखें 87.3 सेकंड लेफ्ट दे रहा है। ठीक है, ये देखें, ये पूरी वीडियो हमारी अपलोड, पूरा प्रोसेसिंग हो गई है। ठीक है, बस 95। अब ये देखें, अब ये ऑटो जनरेट करेगा आपका थंबनेल, देखें प्रोसेसिंग HD वर्जन, SD कंप्लीट। ठीक है, अब ये आपका प्रोसेसिंग करेगा, क्या कहते हैं, अपना थंबनेल, ये देखें फिनिश पे आ गई है, फिनिश प्रोसेसिंग। ठीक है, ये देखें दोस्तों, क्या कहते हैं, ये ऑटो जनरेट हो गए थंबनेल, देख रहे हैं ये तीनों, लेकिन ये देखें इधर से अभी YouTube वालों ने कोई चेंजिंग्स कर दी है, ये क्या कहते हैं, देखें ये वेरीफाई का मांग रहा है, चूज द थंबनेल दैट बेस्ट रिप्रेजेंट योर वीडियो टू बी एबल टू एड कस्टम थंबनेल, योर अकाउंट नीड टू बी वेरीफाई एंड इन गुड स्टैंडिंग। ठीक है, इधर से दबाएंगे तो ये वेरीफाई पे चला जाएगा, तो ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में इसका वेरीफाई करना आपको सिखा दूंगा कि इसको अकाउंट को आप मोबाइल के थ्रू कैसे वेरीफाई करेंगे। ठीक है दोस्तों, ये वेरीफाई हो जाएगा तो फिर इधर से ऑटो थंबनेल का आपका ऑप्शन ऑन हो जाएगा, अभी वो ऑफ है। ठीक है, अभी इन्होंने पॉलिसीज वगैरह YouTube आए दिन चेंज करता रहता है। ये देखें, ये वेरीफाई का देख रहे हैं, आप इधर से वेरीफाई कर लेंगे, या पहले से अगर आपने वेरीफाई किया हुआ होगा तो आपका वेरिफिकेशन हो जाएगी, देखें ये खुल गया है। ठीक है, तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको इंशाल्लाह वेरिफिकेशन करना सिखा दूंगा। ठीक है दोस्तों, देखें हमारा ये, अब ये बीच वाला हम ये थंबनेल ले लेंगे जो ऑटो जनरेट हो गया है। ठीक है दोस्तों, अब आपने सिंपल देखें, आपकी फिनिश हो गई प्रोसेसिंग, आपने थंबनेल भी सिलेक्ट कर लिया, कायदे आजम वाला कर लें, जो तीन उसने जो ऑटो जनरेट कर दिए हैं। ठीक है, या मेरे नाम वाला है, या क्या आसिम PK2Z वाला, मैं बीच वाला जुनेद जमशेद भाई वाला सिलेक्ट करके बस इधर से नेक्स्ट कर देना, ये नेक्स्ट देख रहे हैं, नेक्स्ट को दबा देना। ठीक है, एड एंड स्क्रीन अभी कुछ भी नहीं डालना है, बस आपने इसको नेक्स्ट कर दें दोबारा से। ठीक है, अब ये आपसे पूछ रहा है कि आप अनलिस्टेड में रखेंगे, प्राइवेट में रखेंगे या पब्लिक करेंगे, तो लाजमी सी बात है, आपने वीडियो बनाई है, आपने बिल्कुल उस पर प्रोसेसिंग कंप्लीट कर ली है, तो मैं लाजमी सी बात है पब्लिक कर दूंगा इसको, पब्लिक के तमाम लोग देख सकें। ठीक है, और जो मेरे सब्सक्राइबर हैं वो भी देख सकते हैं, अगर प्राइवेट कर देंगे तो ये शो नहीं होगी जब तक आप इसको पब्लिक नहीं करेंगे, ना अनलिस्टेड कर देंगे तो अनलिस्टेड हो जाएगी, तो हम इसको पब्लिक कर देंगे, ये पब्लिक का दबा दिया हमने, पब्लिक करके बस
पब्लिश पे क्लिक कर देंगे। ये पब्लिश देख रहे हैं, पब्लिक पे क्लिक करके पब्लिश पे क्लिक कर देंगे। ये आगे ये इसलिए बता दिया, ये एक बार ही ऑन होता है, फिर नेक्स्ट वीडियो अगर अपलोड करूंगा तो जब पता चलेगा। अच्छा, अब इधर से ये देखें, ये वीडियो लिंक आ गया, आप इसको कॉपी कर लें, आप अपने फेसबुक क्या कहते हैं उस पर क्या कहते हैं पोस्ट कर सकते हैं आप अपनी टाइमलाइन पे, ठीक है। यहाँ से पोस्ट कर सकते हैं फेसबुक पे, ट्विटर पे, अगर आपका अकाउंट है, आपका फेसबुक पे अकाउंट है, ठीक है, किसी पे भी आपका अकाउंट है, आप इसको क्या कहते हैं पोस्ट कर सकते हैं अपनी वीडियो को, ठीक है। इधर से बस ये क्लोज कर देंगे हम, ठीक है। ये देखें दोस्तों, ये हमारी वीडियो अपलोड हो गई है, इस पर ना कोई अभी व्यू नहीं है, कोई कॉमेंट नहीं है, ठीक है, रिस्ट्रिक्शन भी नहीं है, ठीक है, वरना कॉपीराइट क्लेम आ जाता है, इसलिए कि ये वीडियो मेरा अपना सिंगिंग किया हुआ सॉन्ग है, ठीक है। अच्छा दोस्तों, ये अब ये हमारी अपलोड हो गई, अब इधर से क्लिक कर, इधर से ये मेन्यू पे आऊँगा, मैं चैनल पे आ जाऊँगा, ठीक है, चैनल पे आ गए, ये फर्स्ट वीडियो मेरी अपलोड हो गई, ठीक है, वीडियो पे आ जाऊँगा मैं, ये देखें ये लिस्टेड में हो गई वीडियो, ये देखें, आइए चला के देख लूँगा मैं इसको, ये आपकी वीडियो अपलोड हो गई, ठीक है, ठीक है दोस्तों, ये देख लें, ठीक है, ये सिंपल सा दोबारा YouTube स्टूडियो पे आऊँगा मैं, कि YouTube स्टूडियो में कैसे लिस्टेड होती है ये, कहाँ से आप इसके व्यूज़ और वो अलग से डिस्क्रिप्शन आ जाएगी। देखें ये फर्स्ट वीडियो, लेटेस्ट वीडियो परफॉर्मेंस आपके आ गया, कोई व्यू नहीं है, अभी 2 मिनट तो हुए हैं, ठीक है, इसको वीडियो पे आएंगे, ये देखें ये पब्लिक कर दी हुई है, ठीक है, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, 15 अगस्त 2020 को मैंने अपलोड की है, ठीक है, लाइक डिसलाइक, ठीक है, ये आ गए, ये सारे ऑप्शन आ गए, ठीक है दोस्तों, समझ गए दोस्तों, ठीक है, ये चैनल पे आ जाएंगे दोबारा, ये आपकी पहली वीडियो आ गई है, कोई सब्सक्राइबर अभी नहीं है कोई भी मेरे पास, ठीक है, ये चैनल खाली मैंने आपको सिखाने के लिए बनाया हुआ है, ठीक है दोस्तों, समझ गए दोस्तों कि वीडियो कैसे अपलोड होती है यूट्यूब पे। ओके दोस्तों, तो साइन आउट करते हैं दोस्तों, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करें, कमेंट्स करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। पाकिस्तान जिंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।